दोस्तों रिलीज वायरिंग में आवाज़ आता है, क्यों आता है ये मैं दिखाता हूँ और इसके अंदर में होता क्या है इसके बारे में भी बताऊँगा। इसके अंदर का जो ग्रीस है वो सूख जाने से और कोन में दागी हो जाने से भी होता है। तो पहले मैं एक छेनी के हेल्प से कोन के ऊपर में थोड़ा सा पंच किया और इसका कोन ऊपर वाले को बाहर कर लिया, ये आप देख रहे हो। और इसके नीचे में एक ऑयल सील लगा हुआ है, जो स्क्रू ड्राइवर के हेल्प से मैं ऑयल सील को बाहर कर रहा हूँ। ये देखिए इसका ऑयल सील, ये रहा उसका ऑयल सील, ये ऑयल सील निकल गया। अब मुझे इसका बैरिंग निकालना है। इसमें बॉल वायरिंग लगा हुआ रहता है। बॉल वायरिंग का होता क्या है कि इसका ऊपर का पॉलिश ख़राब हो जाता है, कोन के अंदर में दागी हो जाता है। ये देख रहे हैं, ये पूरा पॉलिश इसका डैमेज हो चुका है, जिसके चलते क्लच जितने बार आप दबाओगे आवाज़ बंद हो जाएगा और जितना बार छोड़ोगे आवाज़ करने लग जाएगा। ये इस तरह से सेट रहता है। इसे सेट करना बहुत ईजी है। आप इसे क्या करो कि बाहर करो और उसके बाद में इसके अंदर में वापस से वायरिंग को सेट करके ग्रीस डाल के ऑयल सील लगा के आपको कोन को सेट करना है और थोड़ा सा कोई भी चीज़ से पंच कर देना है। ये आराम